हेलो गाइज़, वेलकम बैक टू द चैनल। सो गाइज़, आज के इस वीडियो में हम रिपेयर करने वाले इस ब्लूटूथ ईयरफोन को। तो गाइज़, इस ब्लूटूथ ईयरफोन में प्रॉब्लम ये है कि इसका जो है चार्जिंग जो है चलता नहीं और वो ऑन नहीं हो रहा है। तो बेसिकली इसमें बैटरी का प्रॉब्लम है। तो गाइज़, यहाँ पे मैं फटाफट इसको ओपन कर लेता हूँ और ओपन करने के बाद यहाँ पे हम मल्टीमीटर से चेक करते हैं कि इसमें बैटरी में वोल्टेज कितना है। तो गाइज़, यहाँ पे जो है इसमें ब्लैक कलर की चिप लगी है बैटरी में। तो मैं यहाँ पे जो डायरेक्ट बैटरी टेस्ट करता हूँ। यहाँ पे गाइज़ आप देख सकते हैं कि बैटरी का वोल्टेज 3.6 समथिंग बता रहा है। तो गाइस, यहाँ पे जो है बैटरी बिल्कुल ओके है। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, बेसिकली एक ब्लैक कलर का जो चिप होता है उसको हमें निकाल देना है, क्योंकि वो चिप में प्रॉब्लम आ रहा है, इसलिए बैटरी हमारा प्रॉपर सप्लाई नहीं दे पा रहा है हमारे ब्लूटूथ को। तो गाइस, यहाँ पे हम इसको निकाल के जो हम अपने पॉजिटिव वायर के ब्लूटूथ को बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्ट कर देंगे और निगेटिव से उसके बाद फिर वापस हम सोल्ड मार देंगे। और गाइस, इसको सोल्डिंग मारने के बाद हम फटाफट इसको पैक कर लेते हैं। उसके बाद हम चेक करते हैं कि हमारा ब्लूटूथ ऑन हो रहा है कि नहीं। तो गाइस, यहाँ पे हम इसको पैक करके फिर चेक करते हैं। तो गाइस, अब हम यहाँ पावर बटन प्रेस करके देखते हैं कि हमारा ब्लूटूथ ऑन हो रहा है कि नहीं। तो गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है लाइट आ चुका है और यहाँ पे गाइस ब्लूटूथ ऑन हो रहा है अच्छी तरह से। तो गाइस, आप भी अपने ब्लूटूथ को बिल्कुल इस तरह से बना सकते हो। और गाइस, वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सो गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग।